अस्सलामुअलैकुम भाई, ये रोड है कोरंगी क्रॉसिंग जो सीएनजी से जाता है कयूमाबाद वाला ये रोड जाता है। ये बरसात की वजह से और नदी की वजह से ना ये पूरा टूट गया है। देखो कितना गहरा हो गया है, ये बिल्कुल रास्ता ख़त्म हो गया है। ये जो पानी था बिल्कुल, सब दोस्तों को बताए और सारा सब ग्रुपों में शेयर करें तो मेहरबानी करें ये रोड इस्तेमाल नहीं करें और जाम सादक वाला पुल रोड जो है ना वो इस्तेमाल करें। सब इन दोस्तों का शुक्रिया। ये देखो पूरा मुकम्मल ख़त्म हो गया रोड।